अरे वाह, मेरे पास मीठा रसगुल्ला। अरे यार ये तो गिर गया। ओए छी यार, ये तो कितना गंदा हो गया, अब क्या करूं? हाँ, आइडिया आ रहा है, चलो। अरे दीदी दीदी, मैं आपकी इधर से ये रसगुल्ला लेके गई थी, जरा देखो ये कितना गंदा है। अरे ये इतना गंदा कैसे हो गया? तूने ही करा है ना? अरे दीदी मैं क्यों गंदा करूंगी? नहीं, मुझे पूरा भरोसा है तूने ही गंदा करा है इसको। अगर दीदी आप मुझे अभी नया कैंडी नहीं दोगी तो मैं अभी पुलिस के पास फोन कर दूंगी। प्लीज ऐसा मत करना, रुक, मैं अभी तुझे इसके बदले में नया रसगुल्ला दे देती हूँ। अरे ये क्या दीदी, ये वाले तो रसगुल्ले बहुत छोटे छोटे हैं। ये मुझे नहीं चाहिए, मेरे पास तो इतने बड़े रसगुल्ले हैं, तुझे लेना है तो ले। अच्छा चिंकी से चला कि अच्छा मैं पूरे ही ले जाती हूँ। अरे चिंकी रुक जा, तूने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।